ओ भाई ये देखिए पीसी कैबिनेट कितना प्यारा लग रहा है यार, पीसी केस। और वो भी NZXT का है। लेकिन ये बहुत महंगा है भाई, 20,000 रुपये का। 20,000 भाई बहुत होता है। इससे भाई थोड़ा दिमाग लगाइए और मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, ये मिल जाएगा आपको 13,000 में। और कहाँ से मिल रहा है? ये है NZXT H9 Flow, TLG गेमिंग वेबसाइट है। वहाँ से आप ले सकते हैं, बहुत सस्ता मिल रहा है भाई, वहाँ पे ऑफ़र लगा है इस टाइम। जाके वहीं से लीजिएगा। और काफ़ी ट्रस्टेड वेबसाइट है ये।